If you do just one thing after Holi for your hair, let it be this. क्योंकि होली के बाद बालों की हालत देखकर लिटरली गुस्सा आता है। रफ, ड्राई एंड होली का रंग जो जाने का नाम ही नहीं लेता है। इसलिए आई ट्रस्ट पैरासूट एडवांस गोल्ड। इट्स अ कोकोनट बेस्ड हेयर ऑयल जो बालों को नरिशमेंट देता है और बाल इतने सॉफ्ट रहते हैं इवन आफ्टर सो मेनी वॉशेस। एंड ऑनेस्टली यू नोटिस द चेंज, पोस्ट होली रफनेस भी रिड्यूस हो जाती है। आई एम जनरली ग्लैड दैट दिस इज माई गो टू हेयर केयर स्टेप दैट आई स्वेयर बाय। बालों को पोस्ट होली डैमेज से रिकवर करना है, सेव दिस रूटीन एंड स्टार्ट योर ऑयलिंग सेशन टुडे। कैन बाय दिस फ्रॉम स्विगी इंस्टामार्ट।